और एक वीडियो आप लोगों के लिए लाए हैं। ये है एम्पलीफायर जो 4440 का। इसमें साउंड नहीं आ रहा है, सब कुछ आ रहा है, USB भी, ब्लूटूथ भी, लेकिन साउंड नहीं आ रहा है। इसमें दिखाई दे रहा ना, साउंड चेक कर रहे हैं, साउंड कुछ नहीं आ रहा है। स्पीकर तार भी लगा हुआ है, फिर भी कुछ साउंड नहीं आ रहा है। चलो खोल लेते हैं पहले, उसके बाद दिखा रहे हैं क्या फॉल्ट है इसमें, क्या प्रॉब्लम है। थोड़ा कुछ ना, चलो खोल लेते हैं पहले, उसके बाद देखेंगे क्या जला हुआ है, क्या खराबी है इसमें। এগুলা মেশিন আছে এখানে। করব, चलो खोल लेते हैं। तो इसमें इस तरफ एक फैन लगा हुआ है, देख पा रहे ना, फैन दिया हुआ है हीट सिंक। और हीट जो होता है ना, वो ठंडा करने के लिए, हीट को ठंडा करने के लिए फैन दिया हुआ है। चलो ये भी देखेंगे तो बाद में। पे काट लेते हैं, उसके बाद काट लेते हैं, बगल में काट देते हैं। चलो अब करंट दे के देखते हैं कुछ साउंड टाउंड आ रहा है कि नहीं। चलो आ गया इसमें। चलो चेक कर लेते हैं। कुछ नहीं बाज रहा है, कुछ भी साउंड नहीं आ रहा है। इसमें वोल्टेज मापेंगे, वोल्टेज है ये कि नहीं। ये कैपेसिटर में देखेंगे वोल्टेज है कि नहीं। है ये 15 वोल्ट। चलो ऐसे खोल लेते हैं पहले, उसमें भी देखेंगे उसमें वोल्टेज है ये कि नहीं। इसमें पूरा मिट्टी भरा हुआ है, कचरा हो गया है। चलो और भी बिजली देखेंगे, बिजली देखे प्रॉब्लम क्या है इसमें। चलो वोल्टेज मापेंगे पहले। चलो आईसी को खोल लेते हैं पहले, नया एसी डाल के देखेंगे फॉल्ट वही हो रहा है या कुछ साउंड आ रहा है। चलो खोल लेते हैं पहले, खोल के देखेंगे। चलो खोल लेते हैं आईसी को पहले, उसके बाद देखेंगे नया वाला डाल के। कितना नंबर है, ये 4440 का है। थोड़ा सा उतना दिखाई नहीं दे रहा है। दिखाई नहीं दे रहा है। चलो 4440 का है।
चलो नेट की वजह से चवालीस 40 ही है। चलो नया वाला डाल के देखते हैं और चेक करके देखेंगे। उल्टा हो गया, ऐसे डालेंगे। डाल लिए। चलो हिटसिन लगा लेते हैं पहले। पहले वो टेस्ट करेंगे, वो भी ख़राब है ना, वो भी सही है। अगर वो ख़राब है बगल का, वही बदल लेंगे बाद में। चलो आप लोगों को दिखा लेते हैं ये। चलो सोल्डर कर लेते हैं पहले। सोल्डर करना हो गया। चलो इसकी कार इस बगल में लगा लेते हैं। इस बगल का है वो जो ठीक ही है, लेकिन ये नया वाला में भी नहीं आ रहा है। चलो देखेंगे कहाँ पे क्या हुआ है। ये तार इस बगल में होगा, इस तरफ का आईसी है। गलाब लगा दिए थे, इसीलिए नहीं आ रहा था। चलो इस बगल देख लेते हैं। देख पा रहे हैं ना? सुनाई दे रहा है ना? आ गया। सुनाई दे रहा है ना? आ गया। चलो चेक करके देख लेते हैं डीटीएच से। कंप्लीट हो गया। चलो ठीक है।